Hey everyone, welcome back to the channel guys. You're watching Super Bikes Classified. So guys, अगर आप चैनल पे नए आ रहे हैं तो नीचे सब्सक्राइब का बटन आ रहा है उसको प्लीज़ दबा दें और जो बेल आइकन आता है उसको भी दबा दें ताकि आपको जो भी मेरी अगली वीडियो है उसकी नोटिफिकेशन आ जाए सबसे पहले। सो गाइज आज की जो वीडियो है वो किस रिलेशन में वो आप लोगों को पता चल चुका होगा क्योंकि टाइटल और आपने थंबनेल देख के आप लोगों के दिमाग में आ गया होगा कि मैं आज किस बारे में वीडियो देने वाला हूँ। जी हाँ गाइज, मैं आज वीडियो देने वाला हूँ कावासाकी निंजा 1000 के बारे में। सो वीडियो स्टार्ट करते हैं। सो गाइज आज की जो वीडियो है दैट इज़ अबाउट कावासाकी निंजा 1000 2018 मॉडल। फाइनली कंपनी ने इस बाइक को लॉन्च कर दिया है इंडिया में। क्या है इस बाइक में चेंजेस पहले के मुकाबले? गाइस कुछ भी नहीं है, सेम ही बाइक है, सेम सब कुछ है, बट थोड़े से ग्राफिक्स के अंदर इन्होंने फ़र्क दिया है। प्राइस जो आ रहा है गाइस इसका वो आ रहा है 9,99,000 का। एक शोरूम का अगर मैं ऑन रोड की बात करूं तो दिल्ली में ऑन रोड इस टाइम जो पड़ेगा वो पड़ेगा 11,24,000 रुपये का। अगर मैं इस बाइक की पावर की बात करूं तो आपको 141 bhp मिलता है 10,000 RPM के ऊपर और 111 Nm का टॉर्क मिलता है आपको 7,500 RPM के ऊपर। बाइक चलने में बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग है, मैंने बाइक चलाई हुई है, बहुत ही स्मूथ चलती है। बेस्ट पार्ट इसका है कि इसका जो सिटिंग पोस्चर है वो काफ़ी ज़्यादा हाई राइज है। अगर हम बाकी स्पोर्ट्स बाइक की बात करें तो उसमें यूजुअली काफ़ी नीचे बेंड करना पड़ता है, बट जो ये वाली बाइक है उसके अंदर आपका जो पोजीशन है वो इस तरीके से आती है, सो आपके लोअर बैक वगैरह पे बिल्कुल भी लोड नहीं आता। तो अगर आप कोई 1000 सीसी के सेगमेंट में जाना चाहते हैं गाइस देन दिस इज़ द बाइक फॉर यू। बहुत ही ज़्यादा कंफर्टेबल है, स्पोर्ट्स कम टूरर मोटरसाइकिल में ये बाइक गिनी जाती है। सो आप इस बाइक के बारे में सोच सकते हैं। अगर मैं इस बाइक के फीचर्स की बात करूं तो ABS स्टैंडर्ड आता है, इसके अंदर आपको मोड्स मिलते हैं, इसके अंदर आपको ट्रैक्शन कंट्रोल मिलता है और भी कई फीचर्स हैं जो आपको इस बाइक के अंदर मिलते हैं, जो जैसे कि H2 वगैरह में होते हैं वो फीचर्स भी आपको इस बाइक के अंदर मिलते हैं। सो गाइज आप अगर इस बाइक के अंदर जाना चाहते हैं देन आप इस बाइक के बारे में सोच सकते हैं। मुझे ये वाली न्यूज़ आई सो आई थॉट आई शुड शेयर इट विद यू गाइस, क्योंकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को ये चीज़ का मैं बता सकूं कि यार कावासाकी निंजा 1000 जो है 2018 का मॉडल अगर क्योंकि काफ़ी लोग ना उस बाइक की वेट कर रहे थे कि यार 2018 मॉडल आएगा तो हम तब लेंगे, हो सकता है इसमें ये चेंजेस हो सकता है उसमें वो चेंजेस हो। सो गाइस फाइनली कंपनी ने रिवील कर दी है, बट चेंजेस कुछ भी नहीं है। बाइक पहले भी देखने में सुंदर थी, बाइक देखने में अब भी सुंदर है, चलने में भी बाइक पहले भी अच्छी थी, बहुत अच्छी स्पीड पे बाइक भागती है, 280 290 आराम से टच करती है बाइक को, कोई भी दिक्कत नहीं आती है उस बाइक के अंदर। एंड अभी भी वो बाइक उतनी ही ज़्यादा सुंदर है। इस बाइक का मेरे को जो सबसे बेस्ट पार्ट लगता है वो लगता है इसका रोड प्रेजेंस, क्योंकि ये बाइक जो है इसका फ्रेम जो है वो काफ़ी ज़्यादा ब्रॉड है। जैसे अगर 14R की बात करें या हायाबुसास की बात करें तो उसी रिलेशन में जो इसका फ्रेम है वो बनाया गया है, तो तकरीबन बाइक जो एक रोड प्रेजेंस देती है वो काफ़ी अच्छा देती है। सो गाइज आज की वीडियो में बस इतना ही। आई होप यू आर लाइक द वीडियो। अगर वीडियो पसंद आई हो तो नीचे लाइक ज़रूर करें, कमेंट सेक्शन खुला है गाइस, कमेंट ज़रूर करें आपको वीडियो कैसी लगी। अगर आप कुछ और वीडियो के बारे में बताना चाहते हैं या कुछ और चाहते हैं कि मैं कुछ और रिलेशन में आपको वीडियोज़ दूँ तो उसको भी नीचे कमेंट सेक्शन में बताएं। एंड लास्ट नॉट द लीस्ट, नीचे जो सब्सक्राइब का बटन है अगर आपने नहीं दबाया तो उसको प्लीज़ दबा दें एंड दबा के उसको ग्रे कर दें एंड बेल आइकन भी दबा दें ताकि आपको मेरी जो वीडियो है उसकी नोटिफिकेशन आ जाए सबसे पहले। सो हमेशा खुश रहें गाइस, दूसरों को खुशी दे, दूसरों को खुशी देंगे तो आपको भी खुशी मिलेगी। कीप स्माइलिंग, हैव अ वंडरफुल डे गाइस, हैव अ वंडरफुल डे, बाय।